हेलो हेलो, हाँ जी। अरे अरे क्या बात होगी भाई? भाई गिर गया। अरे क्या पीसी का आया था? बस अरे पता नहीं तड़की तड़क पी का चलता है। अरे पी के इंदा फेरी में रहा है काम। क्या बात होगी फिर? अरे मुझे तो गांव में जाना था। गाँव में जाना? ये कौन सा गांव है भाई? तो बाकन डेल लाया क्या? हाँ कंडेल ले जाना मुझे। तो फिर यहाँ डोलापना कहाँ फिर है? अरे रास्ता भूल गया भाई मैं। अच्छा रास्ता भूल गया। किसका जाना है भाई? अंकित पंडित के जाना भाई। अंकित पंडित तो बहुत है भाई यहाँ गाँव में। अरे बीडीसी गली है उनके मकान के आगे भाई। बीडीसी गली है? हाँ। अच्छा अच्छा भाई, उन अंकित पंडित नहीं कहते भाई, उसका नाम टुल्ली है। अरे टुल्ली पुल्ली नहीं मैं जानता, मैं तो अंकित पंडित ने जानू भाई। तो फिर एक काम कर, अच्छा ए नूली कट के है। और आगे एक नलका होगा, आओ उस पर तनु मुड़ जिए। फिर आगे नलका होगा, फिर नु मुड़ जिए। बस अब ठीक फिर है। आगे एक बीता होगी, हैं, वो नहीं की। बस ठीक है। ठीक है ठीक है। ठीक है। अरे हाँ, हाँ हमारा चैनल भी है यूट्यूब पे, उनमें भी देखो जाइए। देख लूँगा। हाँ यूकुन्निस कॉमेडी का नाम था। ठीक है ठीक है। ठीक है चल जा, गिरना चाहिए कहीं पी तो रहा तो मुझे दिख रहा तेरा। नहीं नहीं। अरे भाई सुनिए। हाँ अरे मुझे अंकित पंडित घर का जाना है भाई। अंकित पंडित कौन? भाई ना टाउ टू टुल्ली सी बताओ जाए यार। अरे टुल्लू होगा वो। हैं? टुल्लू। हाँ हाँ टिल्ली टुल्लू के ऐसे बताओ थे भाई। हाँ खेत जा रहा हो तो तुम्हारा कट्टा लग रहा। अच्छा कहाँ गया बन के खेत? यंगन चल जाइए। अच्छा भाई। राम राम जी। राम राम जी राम राम। आ जा। और ठीक ठीक-ठाक भी बढ़िया। बढ़िया। तो सुना मैं दिन में आया। अरे बहुत दिनों में तो आया तो घर भी नहीं मिलता मेरे यार। अरे यार तड़की ईंक बांधना पड़ा मुझे, सामने भी ज्वार लग रहा कट्टन। अच्छा हाँ तो काम के पोर्सन सा बदल दे मेरे यार। बा गाँव आ गया यार, बसता बसता बहुत दूर लग गया हमारा। हाँ अरे के कहते हैं गाँव वाले? के टुल्ली टाली सा बता, मैं क्या हाँ बताऊँ? और मेरा नाम छेट रखा है इन्होंने, टुल्लू का है मेरे तय। हैं और भाई पता कुछ नहीं इनका, इनका गाँव का भी शान है यू। हैं। अगर मेरे तो टुल्लू का है। राम राम जी। राम राम भाई, ठीक ठाक है। बहुत बढ़िया। इसी काम का भाई? हाँ अरे मुझे धन सिंह का जाना था भाई। धनसिंह तो भाई कहीं है इसमें। अरे उनका गांव में यार मैं कई दिन ढेर दिन पहले आया था, बैर सी ना है कहीं ना मकान। बन्नू जाएगा अच्छा जी। और नू चले जाइए अच्छा। और फिर नू चले जाइए, वो वहीं आ जाएगा। और जो बना रास्ता पाया मेरे भाई? जाएगा थोड़ी दूर पे जाएगा, धनसिंह पिल्ला कह दिए। वो धनसिंह पिल्ला का जाना मुझे। पिल्ला के हो भाई? वो हमारे गाँव में बोंग पड़ रही उनकी। सारा कुनबा पिल्ला ही है। हाँ ठीक है भाई, धन्यवाद बहुत बहुत। राम राम भाई। राम राम जी। राम राम बेटे, इसी गाँव का है? हाँ जी। मुझे धन सिंह का जाना। धन सिंह बहुत है इस गाँव में। अरे कुत्ते काते से बता मैं उन्हें कौन है? कुत्ते नहीं है, पिल्ले है। पिल्ले हैं? हाँ 12 साल पहले पिल्ले देव तो कुत्ते नहीं है में।